بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم ثلاثة لهم أجران رجل من أهل الكتاب آمن بنبيه وآمن بمحمد صلى الله عليه وسلم والعبد المملوك إذا أدى حق الله تعالى وحق مواليه ورجل كانت عنده أمة فأدبها فأحسن تأديبها وعلمها فأحسن تعليمها ثم أعتقها فتزوجها فله أجران أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم درود شریف پڑھ لیں میرے محترم بزرگوں اور دینی بھائیوں جو روایت آپ کے سامنے میں پیش کی گئی ہے بخاری شریف کی روایت ہے اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک روایت پیش کی گئی ہے اور آپ کا ایک فرمان پیش کیا گیا ہے حضرت امام بخاری رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے اوپر ایک باب باندھا ہے یعنی امام بخاری رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی کوئی باب شروع کرتے ہیں یا کوئی بات کہنا شروع کرتے ہیں تو اس پر ایک عنوان لگاتے ہیں تو اس کا عنوان لگایا ہے کہ آدمی کا اپنے گھر والوں کو اور اپنے اہل و عیال کو دین سکھانا اس کے لیے دو اجر ہیں اس پر یہ روایت پیش کی گئی روایت کا سادہ سا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کیا جاتا ہے ترجمہ یہ ہے کہ میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تین آدمی ایسے ہیں یا تین قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کے لیے اجران دو اجر ہیں کون کون سے ہیں وہ تین قسم کے لوگ تو فرمایا پہلا کہ رجل آمن بنبیہ ایک آدمی ہے جو اپنے نبی پر بھی ایمان لایا پھر اس کے بعد آمن بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یعنی آخری نبی پر ایمان لایا تو اس کے لیے دو اجر ہیں دگنا ثواب ہے پھر دوسرا آدمی بیان فرمایا کہ دوسرا آدمی وہ ہے کہ دوسرا آدمی کہ اس کے وہ کسی کا غلام اور نوکر ہے اور وہ اپنے مالک کا بھی حق ادا کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بھی حق ادا کرتا ہے تو اس کے لیے بھی دو اجر ہے اور تیسرا ہے ایسا آدمی کہ جس کے پاس کوئی باندھی ہے اس نے اس کو ادب سکھایا تعلیم دی اور پھر آزاد کر دیا اور اس سے نکاح کر لیا فلہو اجران تو ایسے آدمی کے لیے بھی دو اجر ہے تو یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ دو اجر کیوں دیا جا رہا ہے اور خاص طور پر یہ تین ہی لوگ ہیں یا سبھی کو ایسا مل سکتا ہے تو اس کا جواب اکثر تو یہ دیا گیا ہے کہ اصل میں ان لوگوں کے دو عمل ہیں اس لیے ان سب کو دوہرا اجر ملا دیا جا رہا ہے پہلا شخص ہے جس نے چونکہ اپنے نبی پر جیسے یہودی ہے تو موسیٰ علیہ السلام پر عیسائی ہے تو عیسیٰ علیہ السلام پر انہوں نے ایمان لایا تو وہ ایمان کی وجہ سے ایک اجر اور دوسرا اجر جو ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانے کی وجہ سے ان کو دوسرا اجر ملا اسی طرح سے جو آدمی کسی کا غلام ہے تو اس نے اپنے آقا کا حق ادا کیا اس لیے اس کو ایک اجر ملا اور اس کے بعد اللہ کا حق ادا کیا دوسرا اجر ملا تو اسی طرح تیسرا آدمی ہے کہ جس نے اپنی باندی کو تعلیم دی تو ایک اجر ملا اور اس کے بعد اس کو آزاد کر کے نکاح کر لیا تو یہ ایک اجر ملا تو اس میں کوئی خصوصیت نظر نہیں آتی اور دوسری بات سوال یہ ہوتا ہے کہ امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عنوان باندھا ہے اپنے گھر والوں کو دین سکھانے کا ثواب اور یہاں اس حدیث کے اندر گھر والے کا کوئی تذکرہ ہی نہیں ہے
तो फिर इमाम किस तरह से साबित कर रहे हैं कि अपने घर वालों को भी दीन सिखाने का सवाब है? तो उसका जवाब यह दिया गया कि अगर किसी के पास गुलाम और बांदी है, उसको दीन सिखाने पर जब इतना अजर मिल रहा है, तो जो उसका हकीकी औलाद है उसकी, बांदी तो अपने कब्जे में रहती है, गुलाम अपने कब्जे में रहता है, वो अपना खास नहीं होता है, तो जब ऐसों को दीन सिखाने पर डबल अजर दिया जा रहा है, तो जो अपनी जात से पैदा हुआ है, अपनी औलाद है, अपने घर वाले हैं, अपनी बीवी है, अपने बच्चे हैं, तो उनको दीन सिखाना तो बदरजे औला डबल अजर का मुस्तहिक है। तो इससे गोया इशारा करके इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह ताला ने बतलाया कि जो लोग अपनी औलाद को, अपने घर वालों को दीन सिखाएंगे, उनको भी डबल अजर है। तो खैर, ये तो जवाब हो गया, बाप के ऊपर सवाल हो रहा था, तो यहाँ ये सवाल हो रहा है इस हदीस पर कि इसमें खसूसियत क्या है? जब सभी को दो काम करने की वजह से दो अजर मिल रहे हैं, तो फिर खसूसियत क्या हुआ? कोई खसूसियत नहीं। और फिर के यहूद और नसारा के दो काम भी नहीं हुए, उनके तो एक ही काम हुए। कैसे? वो इस तौर पर के अगर उन्होंने, जैसे यहूदी है तो मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाते हैं, ईसा अलैहिस्सलाम को नबी नहीं मानते, हमारे नबी को नबी नहीं मानते, तो जो आदमी तमाम अंबिया को नबी ना माने तो उसका ईमान मोतबर ही नहीं है, तो वो तो मोतबर था ही नहीं। फिर उसके बाद हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाया तो एक ही काम हुआ। इसी तरह से ईसाई का मसला है। तो फिर इन लोगों की खसूसियत कैसे रही? सभी कोई भी दुनिया में दो काम करेंगे, उनको दो सवाब मिलना लाजमी है। एक आदमी है, नमाज भी पढ़ता है और सदका भी देता है, तो नमाज पढ़ने का अलग सवाब मिला, सदका देने का अलग सवाब मिला, तो इसमें क्या खसूसियत रही? तो इसके जवाब में हजरत अल्लामा शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने एक बड़ी अच्छी तकरीर बयान फरमाई के जिससे साफ तौर पर सारे सवाल भी ख़त्म होते हैं और एक खसूसियत समझ में आती है। वो तकरीर यूं है कि हजरत फरमाते हैं कि असल में यहाँ पर किसी को दो अजर, दो सवाब के काम करने की वजह से नहीं मिल रहा है, बल्कि जितने तीनों किस्म के लोगों को जो बयान किया गया, इन तीनों को एक ही काम करने की वजह से दो अजर मिल रहे हैं। और इशारा है कि उम्मत में इस तीन में से जो भी कोई भी, दुनिया में कोई भी इन तीनों में से कोई एक काम करेगा, उनको भी डबल अजर मिलेगा, दोहरा सवाब मिलेगा। वो एक काम क्या है? तो बतलाया यहूद और नसारा का ईमान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये एक ही अमल है, उसी पर उनको दो सवाब मिल रहे हैं। इसी तरह से किसी आदमी का अपने मालिक का हक अदा करना और अल्लाह का हक अदा करना, तो उसका असल में अल्लाह का हक अदा करना, ये एक ही काम पर उसको दो सवाब मिल रहे हैं। इसी तरह से कोई आदमी अपनी बांदी को इल्म दीन सिखाए, अदब सिखाए और उसके बाद उसको आज़ाद कर दे, ये काम नहीं, बल्कि उसको आज़ाद करने के बाद उससे जो निकाह कर रहा है, जो हदीस का बयान है, तो निकाह करने की वजह से उसको दोहरा अजर मिल रहा है। वो कैसे? तो उसकी तकरीर हजरत ने बयान फरमाई कि असल में ये जो काम है तीनों के तीनों, इसमें मुशक्कत बहुत है, तकलीफ बहुत है, परेशानी बहुत है। तो आदमी अगर कोई भी दुनिया में है और वो किसी परेशानी के आलम में है कि वो काम करना उसको दुश्वार और मुश्किल लग रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी दीन का काम है, अल्लाह का हुक्म है, नबी का फरमान है, नबी का तरीका है, मुशक्कत के बावजूद, तकलीफ के बावजूद अगर वो आदमी उस काम को करता है, तो वो भी दोहरे अजर का मुस्तहिक होता है, उनको भी डबल सवाब मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर यहूदी हो या ईसाई हो, अपने नबी को वो ईमान ला चुके हैं अपने नबी पर, तो जब आदमी के पास एक नबी मौजूद है और वो उस पर ईमान ला चुके हैं, तो अब दूसरे को नबी मानना ये बहुत मुश्किल है। यहूदी और नसारा जो है अपने आप को जिस वक्त के ईमान फैला उससे पहले अहले किताब कहते थे, क्यों? इसलिए कि उनके पास नबी भी मौजूद थे। यहूदियों के पास हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की नबुवत थी और ईसाइयों के पास हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की नबुवत थी, और दोनों के दोनों नबी को अल्लाह ने किताब अता फरमाए।
तो दोनों के दोनों की उम्मत के पास यानी यहूद के पास भी नसारा के पास भी नबी की नबूवत का इकरार भी मौजूद है और इसी तरह से नबी की लाई हुई किताब भी उनके पास मौजूद है। इसीलिए वो लोग अपने आप को अहले किताब कहते थे और इस पर उनको घमंड था, फख्र था कि हम अहले किताब हैं, हम आलिम लोग हैं, हम जानकार लोग हैं। इसके बरखिलाफ मुशरिकीन अरब या कुफार अरब जो हैं, इनके पास कोई दीन नहीं था, कोई उनके पास मजहब नहीं था या कोई किताब नहीं थी। इसीलिए इनको जब जरूरत पड़ती थी तो वो इन्हीं अहले किताब के पास जाया करते थे। तो अहले किताब को इस बात पर घमंड और फख्र था कि हमारे पास किताब भी मौजूद है, नबी भी मौजूद है, नबी की नबूवत मौजूद है, हमने उनका इकरार कर लिया है। लिहाजा जब नबी की नबूवत का इकरार हो गया और किताब उनके पास मौजूद है, उस मजहब को छोड़ देना और फिर नया मजहब जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं उसका इकरार करना, ये दिल पर बहुत बड़ा बोझ है और वो बहुत ज्यादा मायूब है और उम्मत के उनके लोगों के अंदर बहुत बड़ा ऐब समझा जाएगा, यहां तक कि दुश्मनी का सबब बन जाएगा। उसके बावजूद भी यहूद और नसारा ने अपने पुराने दीन को छोड़ा और नबी अलैहिस्सलाम का लाया हुआ आखिरी दीन, आखिरी मजहब इस्लाम को कबूल किया। ये चूंकि बहुत बड़ी तकलीफ के बाद उसको बर्दाश्त करते हुए, उसको नज़रअंदाज करते हुए एक बड़ा काम किया, खैर का काम किया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी और आखिरी पैगंबर मान लिया और आपकी लाई हुई किताब को मान लिया, खुद के पास किताब होने के बावजूद। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनको दोहरा अजर मिला, तकलीफ के बावजूद उन्होंने इतना बड़ा काम किया। इसलिए इसी तरह से जो आदमी किसी का नौकर है, गुलाम है, तो गुलाम के लिए जरूरी है कि अपने मालिक का, अपने आका का फरमा बरदार रहे। नौकर है तो नौकर के लिए जरूरी है कि वह अपने जो मालिक है उसका साहूकार है उसका इकरार करे और उसके बाद उसके, यहां तक लिखा है कि उसकी नजरों के इशारे का इंतजार करे कि हमारे आका हमें क्या हुक्म देते हैं, फौरन बजा लाना है, फौरन फरमा बरदारी करना है। तो अब गुलाम के लिए बहुत बड़ी मुशक्कत की चीज है कि वो गुलाम अपने आका का भी हक अदा करे कि भाई मिसाल के तौर पर एक नौकर हमने रखा, एक मजदूर हमने रखा अपने यहाँ काम करने के लिए, वो मजदूर हमारा काम कर रहा है, काम करते करते अजान हो गई। अब अजान की वजह से वो मजदूर काम छोड़कर अल्लाह का हक अदा करने जाएगा तो हमारे दिल में बुराई आएगी, यहां तक कि उस मजदूर को डर है कि कहीं हमें आइंदा अपने काम से निकाल ना दे। दुकान में अगर कोई काम करने वाला है तो उस दुकान में काम करने वाले को डर है कि कहीं मेरा मालिक दुकान वाला हमें निकाल ना दे कल नौकरी से। इसी तरह से दुनिया की सारी मिसालें ले लीजिए, जो भी हमारे मातहत हैं, काम कर रहे हैं, तो उनको ये डर लगा हुआ है कि अगर हम इस काम को छोड़कर अल्लाह का हक अदा करने, नमाज पढ़ने जाएंगे तो हमारा मालिक बददीन है, उनको दीन से मोहब्बत नहीं है, हो सकता है कि हमें नौकरी से निकाल दे, जॉब से निकाल दे। लेकिन उसके बावजूद भी वो गुलाम, वो नौकर अल्लाह का हक अदा करने जा रहा है तो गोया कि इसने बहुत बड़ी रुकावट के बावजूद अल्लाह का हक अदा किया है, लिहाजा वो डबल सवाब का मुस्तहिक है, दो अजर का मुस्तहिक। इसी तरह से बांदी जो है, बांदी चूंकि इस्लाम के अंदर दो ही तरह की औरतें हैं जिनसे आदमी नफा उठा सकता है, ख्वाहिश पूरी कर सकता है। एक वमा मलकत अयमानुकुम, जो हमारे मातहत में बांदियां हैं, यानी जो देखिए इस्लाम में जो है मर्द अगर गुलाम है, जंग होती थी पहले, जंग होने के बाद जो जिनके जिनको कैदी बना लिया जाता था, अगर मिसाल के तौर पर कुफार और मुसलमानों में जंग हुई, कुफारों ने जीत लिया जंग को, तो मुसलमानों के जिन लोगों को पकड़ लिया, मर्दों को पकड़ लिया उनको भी गुलाम बना लेते थे और औरतों को अगर पकड़ लिया तो औरतों को भी गुलाम बना लेते थे। तो मर्दों के लिए गुलाम का लफ्ज आता है अरबी में और औरतों को जो गुलाम बना लिया है उसके लिए अमत उनका लफ्ज आता है, उसको उर्दू में बांदी कहते हैं। इसी तरह से मुसलमान अगर जंग जीत गए तो मुसलमानों ने जिन पर कब्जा किया
मिसाल के तौर पर किसी जगह पर लड़ाई हुई, मुसलमानों ने कुफार पर जीत हासिल कर ली, तो कुफार के जिन लोगों को पकड़ लिया वो गुलाम है और जिन औरतों को पकड़ लिया वो बांदी कहलाती थी। और ये बहुत जमाना पहले से चला आ रहा था कि जो कोई किसी का गुलाम बन गया तो अब उसके लिए जरूरी है कि वह अपने आका की फरमा बरदारी करे। इस्लाम ने भी इसको बाकी रखा, लेकिन इस्लाम ने गुलामी को बाकी नहीं रखा। लोग कहते हैं, इस्लाम पर सवाल उठाते हैं कि इस्लाम आने के बाद लोग गुलाम बनाए जाने लगे। नहीं, इस्लाम के पहले से लोग गुलाम थे। जैसा कि आप और हम मशहूर वाकयात हैं सुनते रहते हैं, हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु इस्लाम लाने के बाद गुलाम नहीं बने थे, बल्कि इस्लाम से पहले गुलाम थे। इसी तरह से हजरत खब्बाब बिन अरक रजी अल्लाह तआला अन्हु ये भी पहले से गुलाम थे। इनके अलावा जितने बहुत सारे गुलाम, हजरत जैद रजी अल्लाह तआला अन्हु जिनको बाद में हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने हुजूर को दिया, वो भी इस्लाम के आने से पहले गुलाम थे। अलगर्ज कईयों किस्से और कईयों नाम ऐसे हैं कि इस्लाम मजहब आने से पहले गुलामी में थे, और इस्लाम ने तो आने के बाद तरगीब दी और ये उभारा मुसलमानों को कि फक्कु रकबतिन, के गुलाम को आज़ाद करो, गुलाम को आज़ाद करो। जो लोग भी गुलामों को आज़ाद करेंगे उनको सवाब मिलेगा। तो इस्लाम लाने के बाद या इस्लाम आने के बाद गुलामी आई नहीं है, बल्कि इस्लाम के आने के बाद गुलामी से छुटकारे की तरगीब दी गई है। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बहुत ज़्यादा गुलामों को आज़ाद किया। आप लोग, हम लोग हमेशा वाकया सुनते रहते हैं कि हजरत सिद्दीक अकबर जब मक्के के गलियों से गुजरते थे तो एक जगह से, यानी जो हजरत बिलाल हबशी रजी अल्लाह तआला अन्हु जिनका गुलाम थे वो मारते थे हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु को, तो हजरत को बहुत ज्यादा रहम आता था। बाद में इस्लाम लाने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको खरीद कर आज़ाद कर दिया। तो खैर, तो गुलाम जब अब मुसलमानों ने हमला किया तो जिन लोगों को पकड़ा, तो वो मर्द अगर हैं तो उनको गुलाम कहा जाता है, और औरतें अगर पकड़ी गई हैं उनको बांदी कहा जाता है, अरबी में उसको अमतुन कहा जाता है। अब इस्लाम में दो ही तरह की औरतों से आदमी अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकता है। नंबर एक, अपनी निकाह के अंदर जो औरतें हैं, जो बीवियाँ हैं, उनसे आदमी अपनी ख्वाहिश पूरी कर सकता है। और दूसरी किस्म की जो औरत है बगैर निकाह के, उनसे ख्वाहिश पूरी करना जायज है, वो यही बांदियां हैं जिनको मुसलमानों ने जंग में क्या गुलाम बनाया है। उनसे बगैर किसी निकाह के भी ख्वाहिश पूरी करना जायज है। यहां तक कि जैसे बीवियां सारी काम करती हैं घरों के, इसी तरह से बांदियों से भी काम लेना जायज है। बल्कि बांदियों पर, जैसे गुलाम मर्दों पर अपने आका की बात मानना जरूरी है, आका की फरमा बरदारी जरूरी है, नाफरमानी जायज नहीं है, इसी तरह से बांदियों के लिए भी आका की हर बात मानना जरूरी है। तो अब एक मर्द है, किसी कोई बांदी उसके पास मौजूद है, तो वो बांदी से निकाह के बगैर नफा भी उठा सकता है। इसके अलावा वो सारे जो भी बीवी काम करती है घर के काम काज वो सारे के सारा काम बांदी से ले सकता है, तो अब उससे निकाह करने की जरूरत नहीं। लेकिन हदीस पाक ये कह रहा है कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो आदमी बांदी को अहसन तादीबहा, अच्छी अदब, अच्छा अदब सिखाए, वह ताल अब अल्लमहा फअहसन तालीमहा, के तालीम दे और अच्छी तालीम दे, और उसके बाद उसको आजाद कर दे, फिर निकाह कर ले। तो जबकि सब कुछ उससे जायज था, उसके बावजूद भी फिर वो आजाद करके उससे निकाह कर ले, अरब में इसको बहुत ऐब समझा जाता था। अरब कहते थे कि गोया के जो आदमी अपनी बांदी को आजाद करके उससे निकाह, बांदी रहते हुए निकाह नहीं कर सकता है, आजाद कर दे के जा तुझे मैंने आजाद कर दिया, तू मेरी बांदी नहीं रही, उसके बाद अब उसको पेशकश करें कि मैं तेरे से निकाह करना चाहता हूं, तू राजी है तो फिर निकाह कर लेता हूं, तो जायज है निकाह करना। तो खैर, अब उससे निकाह कर लिया तो अरब वाले इसको मायूब और बहुत ऐब समझते थे। कहते थे कि जब सब कुछ उससे पहले से जायज था तो फिर उससे निकाह करने की क्या जरूरत है, अगर निकाह किया तो ऐसा आदमी गोया कि अपने ही गुदने पर सवार हुआ। अब ये बुदना क्या भला है? बुदना कहते हैं असल में ऐसी कुर्बानी का जानवर के जिसको मोहर लगा दिया गया हो कि इसको हमने कुर्बानी के लिए ही खरीदा है।
और उसको हरम शरीफ में ले जाकर वहां कुर्बान करना है। तो बुदने जो बुदना उसको बुदना कहा जाता है ऐसे जानवर को। अब ऐसे जानवर पर अगर कोई आदमी सवार हो, इसको अरब वाले जायज नहीं समझते थे, बल्कि कुर्बानी के जानवर से कोई काम लेना जायज नहीं है। अब कोई आदमी कुर्बानी के लिए जानवर को मखसूस कर ले फिर उससे काम लेने लगे तो बुरा जैसे है, इसी तरह से अरब वाले कहते थे कि बांदी है उसको आजाद कर दिया फिर उससे निकाह कर ले, ये बहुत बड़ी ऐब की बात है। तो जो आदमी हदीस के अल्फाज हैं, जो आदमी अपनी बांदी को अदब सिखाए, तालीम दे और उसके बाद उसको आजाद करके उससे निकाह कर ले, तो गोया के उसके लिए बहुत बड़ी आर की चीज थी। अरब वाले उंगलियां उठाएंगे कि ये क्या कर लिया तुमने, तो लोगों की परवाह किए बगैर उसने निकाह का काम कर लिया, नबी की सुन्नत अदा कर ली, खैर का काम कर लिया, इस्लाह का काम कर लिया। लिहाजा हुजूर फरमाते हैं तो लहू अजरान, ऐसे के लिए दो अजर हैं। लिहाजा हम इसे सबक दिया गया हम सबको कि मुशक्कत जहां है, ठंडी का मौसम है, सुबह सुबह फजर में कंबल के अंदर लिपटे हुए हैं, फजर की अजान सुनाई दी या कोई उठाने वाला जगाने वाला आया उठा दिया और आवाज आ गई कि फजर की नमाज के लिए जगाया जा रहा है, और उसके दिल तो नहीं चाहता कि इतनी ठंडी में कैसे जाऊं नमाज पढ़ने के लिए, चलो बाद में कजा कर लेंगे, तो ये दिल अंदर से ना कह रहा है और बहुत मुशक्कत लग रहा है कि उठेंगे ठंडा पानी है उससे वजू करेंगे और उसके बाद ठंडी में चलकर मस्जिद तक जाकर बाजमात नमाज पढ़ना है, बड़ी मुशक्कत है, लेकिन उसके बावजूद कोई आदमी ये काम करता है, लहू अजरान, मेरे आका की खुशखबरी है उनके लिए, ऐसे लोगों को डबल सवाब है, अल्लाह उनसे खुश होते हैं। दुकान पर हैं, ग्राहक बहुत ज्यादा हैं, अजान हो चुकी है, अब नमाज कायम करने का वक्त आ गया, मुशक्कत हो रही है कि पहले ग्राहक को संभालूं या दुकान बंद करके अल्लाह के हक को अदा करूं, अल्लाह के हक को अदा कर लिया, वो मुश्किलात को छोड़ दिया, लहू अजरान, ऐसे लोगों के लिए दो सवाब है। घर में परेशानियां चल रही हैं लेकिन उसके बावजूद पुकारने वालों ने पुकारा कि भाई चलो 40 दिन के अंदर चलना है, अल्लाह के रास्ते में निकलना है, निकलने के लिए तैयार हो गए, परेशानियां चल रही थी फिर भी अल्लाह के लिए निकलने के लिए तैयार हो गए, तो मुशक्कत के बावजूद अल्लाह के दीन के लिए तैयार हुए हैं, लहू अजरान, ऐसे लोगों के लिए दो अजर है। अलगर्ज इस कानून पर हम दीन के जितने भी शोबे हैं जिसमें हमें लगता है कि मुशक्कत और परेशानी है, उसके बावजूद अगर हम उस दीन के काम को कर रहे हैं तो यकीनन हमारे लिए डबल सवाब। तो मेरे बुजुर्गों, इस हदीस के जरिए से हमें खुशखबरी मिली कि हमें भी चाहिए, ऐसे तो कोई मुशक्कत नहीं है लेकिन हमने मुशक्कत बना रखा है, हमने काम इतने ज्यादा अपने ऊपर लाद रखे हैं कि नमाज पढ़ना मुश्किल लगता है, दीन का काम करना मुश्किल लगता है और बहुत कुछ है, तो परेशानियां होती है, उसके बावजूद हम अगर वो काम कर लें तो हमें डबल सवाब मिलेगा। खैर, ये तो पूरी हदीस का खुलासा हुआ। इमाम बुखारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जो बाब बांधा है, उस बाब का जो असल मकसद है इस हदीस के लाने का, वो ये है कि आदमी तालीम दे अपनी औलाद को, अपने घर वालों को, और उसको बेहतरीन अदब सिखाए, तालीम दे और बेहतरीन अदब सिखाए, ये असल में इमाम बुखारी रजी अल्लाह ताला उन्होंने इस हदीस के अंदर बयान फरमाना चाहा है। तो हमें इससे ये के इशारा दिया जा रहा है, हुक्म दिया जा रहा है कि हम अपनी औलाद को, अपने घर वालों को, बीवी को, इन सारे को दीन की तालीम दें और अपने औलाद को दीन के लिए आगे बढ़ाएं। आज जो है हम जिस माशरे में जी रहे हैं मेरे बुजुर्गों, ये ऐसा जमाना आ रहा है कि लोग दीन से बेपरवाह होते जा रहे हैं, खुद तो दीन नहीं सीख पा रहे हैं, अपनी औलाद को भी दीन से दूर कर रहे हैं। हालांकि होना यह चाहिए था कि अपने औलाद को दीन में लगाया जावे, अपने औलाद को तालीम में लगाया जावे। दो बच्चे हैं, एक को जहां दुनिया में लगाया है दूसरे को दीन के लिए कुर्बान करना चाहिए ताकि यह हदीस पर भी अमल हो जावे। दूसरा एक हदीस में आखिर में आपको सुना देता हूं, मेरे आका ने फरमाया कि कयामत से पहले पहले यह होगा, युरफाउल इल्मु इन मिन अशराती इन मिन साआतिल अशरात, के अशरात यानी कयामत की निशानियों में से, या अशरात साआती कयामत की निशानियों में से एक ये है कि अन युरफाउल इल्मु इल्म उठा लिया जाएगा, यानी इल्म दीन उठा लिया जाएगा। तो इल्म दीन कैसे उठेगा कि दीन वाले कम हो जाएंगे,
दीन के जानने वाले कम हो जाएंगे। आज हमारे मदारिस खाली हैं तलबा से, जिस मदरसे में भी जाइए, उम्मुल मदारिस दारुलूम देवबंद हो या उनके अलावा पूरे मुल्क के मदारिस हो, हर जगह तलबा की कमी है। लोगों से पूछा जाता है कि आप अपने औलाद को दीन की तालीम देना चाहते हैं या दुनिया की तालीम देना चाहते हैं, तो जवाब मिलता है कि दीन सिखा कर क्या करेंगे, कि मौलवी लोग कितनी इज्जत करवाते हैं, इनकी तो कुछ भी इज्जत नहीं, मुआशरे में मौलवी और हाफिज की क्या हैसियत है। तो इसलिए अपनी औलाद को दीन के बजाय डॉक्टर बनाएंगे तो हमारी औलाद कम से कम इज्जत से जी पाएगी। यकीनन मेरे बुजुर्गों, हम अपनी औलाद को अगर डॉक्टर बनाएंगे मौलवी बनाने के बजाय, हमारी औलाद बहुत अच्छे से इज्जत से जिएगी, लेकिन आखिरत क्या होगा, आखिरत का भी तो मामला है। और फिर ये जो अहादीस में इतने सारे आए हैं, कयामत जब आती जाएगी तो उसकी निशानियों में एक चीज ये भी आएगी कि इल्म उठा लिया जाएगा, तो हमारे घर से भी कहीं ऐसा ना हो कि इल्म उठा लिया जाए। तो हमें इस बात की नीयत करनी चाहिए, हम अपनी औलाद को इल्म दीन सिखाएं। जरूरी नहीं है कि मौलवी ही बनाया जावे, जरूरी नहीं है कि हाफिज ही बनाया जावे, जरूरी नहीं कि कारी और मुफ्ती ही बनाया जावे, लेकिन कम से कम इतना दीन तो दिया जावे कि हमारी औलाद हमारे मरने के बाद हमें पढ़कर पहुंचा सके और हमारे हकूक अदा कर सके जो हम मरने के बाद हमारी औलाद पर छोड़ कर जाएंगे। अगर नहीं तो फिर बहुत मुश्किल है मेरे बुजुर्गों। खैर, हदीस पाक से जो इशारा मिला कि हम इन सारी चीज़ों को जब करेंगे, अपने औलाद को इल्म दीन सिखाएंगे, तो इंशाअल्लाह हमारे लिए भी डबल अजर होगा। इसी तरह से मुशक्क़त और परेशानियों के बावजूद भी हम दीन में लगेंगे, दीन का काम करेंगे, नमाज है, रोज़ा है, हज ज़कात उम्रा है, दीन के जो भी दूसरे शोबे हैं उसमें हम अपना हाथ बटाएंगे, हम दो अजर के मुस्तहिक हैं। अल्लाह हमें और आपको इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारे नस्लों में आलिम बाअमल पैदा फरमाए, आलिम सालिह पैदा फरमाए, दीन का दाई पैदा फरमाए। ई दुआ अजमन व अज जुमला जहां आमीन बाद वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।